हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल 2 मिनट प्लीज़ पे। दोस्तों, इंडियन रेलवे ने हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म बनाया है, जो कि कर्नाटक राज्य के हुबली रेलवे स्टेशन पर है। इस प्लेटफॉर्म की लंबाई 1505 मीटर है, जो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा है। पहले इस प्लेटफॉर्म की लंबाई 550 मीटर थी, लेकिन अभी इसे बढ़ाकर 1505 मीटर कर दिया गया है। और भारत सरकार ने हुबली रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर श्री सिद्धरूदा स्वामीजी रेलवे स्टेशन कर दिया है। दोस्तों, इससे पहले गोरखपुर रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म सबसे बड़ा था। तो आप लोग इसकी लंबाई कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।